क्रमांक 1 पर आई हुई होकर 10:55 की रोलिंग ली जाने वाली 3 लोकल है। 10:53 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस जाणारी जनरल लोकल पुण्यात प्लॅटफॉर्म क्रमांक 6 पर येत आहे। ही लोकल ऐकला स्टेशन परत थांबेल 10:53 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 6 पर आ रही है। ये लोकल ऐकला स्टेशन पर रुकेगी। 11:01 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनसला जाणारी ही लोकल पुण्यात प्लॅटफॉर्म क्रमांक 3 पर येत आहे। 11:01 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली ही लोकल पुणे प्लॅटफॉर्म क्रमांक 3 पर आ रही है। 10:53 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनसला जाणारी जनरल लोकल पुण्यात प्लॅटफॉर्म क्रमांक 6 पर येत आहे। ही लोकल ऐकला स्टेशन परत थांबेल 10:53 छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस जाने वाली